हाय फ्रेंड, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं डेलोड्रिल कफ सिरप के बारे में। जानेंगे इस सिरप की कॉम्पोजिशन क्या है, यूजेज क्या है, डोजेज क्या है, प्राइस क्या है, साइड इफ़ेक्ट क्या है, पूरी जानकारी लेंगे। तो आज का वीडियो बेहद ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए बात कर लेते हैं कॉम्पोजिशन की। Each 5 ml contains cetirizine dihydrochloride 5 mg, dextromethorphan hydrobromide 10 mg, phenylphyrine hydrochloride 5 mg मिली रहती है। देख लेते हैं इस सिरप की यूजेज के बारे में। तो फ्रेंड्स, बार बार होने वाली खांसी को दूर करने के लिए की जाती है। सीने में कफ बनते रहने पर, सांस लेने पर घरघराहट की आवाज़ होते रहने पर, सांस लेने में तकलीफ़ होते रहने पर, सूखी खांसी में, बार बार की खांसी से सीने में दर्द होते रहने पर, इन सारी तकलीफ़ों में इस सिरप का रिजल्ट बेहद ही असरदार होता है। डोजेज। इस सिरप की डोज की बात करें तो वयस्कों में सुबह, दोपहर, रात खाना खाने के बाद 10-10 ml ली जा सकती है। प्राइस की बात करें तो पर बोतल 95 रुपये प्राइस है और इसे लीफोर्ट हेल्थ केयर लिमिटेड कंपनी बनाती है। आखिर में साइड इफ़ेक्ट देख लेते हैं। फ्रेंड, इस सिरप के ज़्यादातर साइड इफ़ेक्ट नहीं हैं, फिर भी कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट कुछ लोगों में हो सकते हैं, जैसे कि सुस्ती सा लगना, नींद सा लगना, जीभ का स्वाद बदलना। यदि कुछ ज़्यादा तकलीफ़ हो तो आप सिरप को लेना बंद कर सकते हैं। फ्रेंड, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करें।